जगह कभी मत बैठना। दरअसल 2012 में एक प्लेन को जानबूझकर क्रैश कराया गया, ये देखने के लिए कि प्लेन का कौन सा हिस्सा सबसे सेफ रहता है। और फिर उन्होंने पाया कि जो पैसेंजर सबसे आगे बैठते हैं वो प्लेन क्रैश में मारे जाते हैं, और जो बीच में बैठते हैं उन्हें काफी गंभीर चोट आती है लेकिन जान बच जाती है। और जो पैसेंजर सबसे पीछे बैठते हैं वो बाकी लोगों से काफी सेफ रहते हैं, क्योंकि जब प्लेन क्रैश होता है तो फोर्स पीछे आते आते काफी कम हो जाता है और जान बच जाती है।